This news is powered by the Gurukulam International School and co-powered by Gurukul Tiles Jiyanki. All types paver block and tiles. नए ऊर्जा के साथ झारखंड पुलिस मेंस एसोसिएशन की पलामू टीम ने शपथ लेने के साथ पुलिस जवानों के हित के लिए कदम उठाना शुरू कर दिया। मौलिक अधिकारों के साथ मूलभूत सुविधाएं मुहैया कराने का दावा अक्षय पासवान और उनकी टीम ने ठोंक दिया। खाकी पहनने वालों ने खादी पहनकर चुनावी वादों को पूरा करने का दावा ठोंक कह डाला कि हर बैरक हर थाने तक पहुंच समस्याओं को जानेंगे और समाधान निकालेंगे। पुलिस लाइन स्थित कार्यालय में नव निर्वाचित पदाधिकारियों को मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी सह प्रांत के पदाधिकारी बैकुंठ शर्मा ने कर्तव्य समर्पण एवं सरोकार का शपथ दिलाया और नए अंदाज में नई पद्धति से कार्य करने की शुभकामना भी दी। सभी सातों सदस्य को निर्वाचित होने के बाद पुलिस कार्यालय में एसोसिएशन कार्यालय में शपथ ग्रहण समारोह मेरे द्वारा किया गया और सबको शपथ दिलाया गया कि सभी कर्मी के प्रति निष्ठा एवं श्रद्धा पूर्वक बिना भेदभाव के काम जो भी आएगा समाज का वो ये लोग करेंगे और अपने पूर्व का संगठन का बताए हुए मार्ग पर चलेंगे। मौके पर नव निर्वाचित अध्यक्ष अक्षय पासवान ने सभी जवानों के लिए नए एसपी से मुलाकात कर उनकी समस्याओं को दूर करने के लिए हर संभव प्रयास करने का भरोसा दिया। वहीं बताया कि स्वच्छ पेयजल हो या बैरक की अन्य समस्या, पदोन्नति हो या समय पर मिलने वाला लाभ, एसोसिएशन जवानों के साथ हमेशा खड़ा रहेगा। पूरी टीम जो 7 सदस्य है तो मिलकर संगठन को हम हवलदार एवं सिपाही को इस प्रकार से हम लोग कार्य करेंगे कि जो कि शायद उनको कहने की कोई भी मौका नहीं देंगे। जितने भी विकट परिस्थिति आएगी उसका सभी का समाधान मेरे एसोसिएशन को 7 सदस्य के द्वारा किया जाएगा। इनको कहीं जाने की आवश्यकता नहीं लगेगी। हम लोग इसकी समस्या को सुनेंगे, चाहे 2 बजे रात के किसी थाना में जाना पड़े, हम लोग पूरी टीम जाएंगे, उनको समस्या को लाएंगे और उसका हल करेंगे। बहरहाल अक्षय पासवान की टीम ने पलामू पुलिस मेंस एसोसिएशन पर कब्जा भी जमा लिया और शपथ ग्रहण कर पदभार भी संभाल लिया। इस दौरान स्वर्गीय रामानंद तिवारी के सिद्धांतों को अपनाने का संकल्प भी लिया, मगर खाकी पहनने वालों के शरीर पर चढ़ी खादी खाकी वर्दी पहने जवानों के लिए कितना संवेदनशील रहेगी, इंतजार भी रहेगा और निगाह भी रहेगी।